गाइस आज हम बात करने वाले हैं कार में मारी गई दुनिया की सबसे लंबी ड्रिफ्ट के बारे में। लेकिन उससे पहले एक शायरी सुन लो। हम एक कार लवर हैं, हमारे सामने मत करना बाइकों की बातें। कि हम एक कार लवर हैं, हमारे सामने मत करना बाइकों की बातें। अगर हमने बोलना शुरू कर दिया तो तुम्हें उल्टे पैर अपने घर जाना पड़ सकता है। गाइस शायरी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। अब आगे बढ़ते हैं वीडियो की ओर। गाइस सबसे लंबी ड्रिफ्ट मारने वाली कार BMW कंपनी की फेमस कार BMW M5 है, जिसने लगातार 8 घंटे तक एक खाली रोड में 374 किलोमीटर तक ड्रिफ्ट मारा। और इतनी लंबी ड्रिफ्ट मारने वाले आदमी का नाम जोहान ट्रैवॉल्टा है।